हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। बार बार ज़ुकाम होना और ज़ुकाम होने से वो रेशा जो है वो नाक के थ्रू बाहर ना निकलना, अंदर साइनस खाली जगह होती है आँखों के नीचे और आँखों के ऊपर मत्थे में, उस खाली जगह को साइनस कहते हैं। साइनस में बलगम जमा हो जाना ये और वहाँ पर इन्फेक्शन हो जाना तो उसको साइनसाइटिस कहते हैं। इसका घरेलू उपचार। वीडियो बनाने से पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिए। चलो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले एक हफ्ते का बनाते हैं। सबसे पहले 7 लौंग ले लें, 2 जायफल, तुलसी के पत्ते सुखाकर 15-20, 4 चम्मच सौंफ, 1 बड़ा पीपल और 1 इंच 1.5 इंच का दालचीनी का टुकड़ा, 10-12 छोटी इलायची। इन सब को पीसकर मिक्सी में बारीक पाउडर बना लें। मात्रा डबल करनी हो तो डबल करके बना लें कई दिन तक का, क्योंकि रोज़ रोज़ बनाना, रोज़ रोज़ तैयार करना मुश्किल होता है। जो मैंने मात्रा बनाई है अनुपात यही रहेगा। इसको डबल करके बना लें तो 7 दिन की बजाय 14-15 दिन का हो जाएगा। अब इस पाउडर को छान कर बारीक पाउडर एक बोतल में, कांच की बोतल हो, खुले मुंह की या कांच का जार हो, उसके अंदर सुरक्षित रखें। वो जार सूखा होना चाहिए और साफ़ सुथरा होना चाहिए, एयर टाइट भी। इसको जार को कभी भी फ्रिज में नहीं रखना, फ्रिज में नमी आ जाती है। सूखी जगह पर रखना है, नॉर्मल टेम्परेचर पर, तो ये ख़राब नहीं होता। ये जो चूर्ण बना है या नुस्खा बना है, इसको लेना कैसे है और कितनी मात्रा लेनी है। जब साइनसाइटिस का नाक के थ्रू सांस लेने में दिक्कत हो रही हो, बलगम जम गया हो और सर दर्द, माथे में, आँखों के ऊपर और आँखों के निचले पासे, नाक के दोनों तरफ दर्द होता हो, तो 1 गिलास पानी लें, पतीले में डालकर इसका 1 चम्मच पानी में डाल दें पतीले में और हल्की आंच पर धीरे धीरे पकने दें। जब ये पानी आधा रह जाए तो इसको छान लें। छान कर मिश्री मिलाकर चाय की तरह पिएं। दूध नहीं मिलाना है, चाय की तरह पिएं। हाँ, ये खाली पेट भी नहीं पीना है। कुछ खा पी कर, नाश्ता करके 1 घंटा बाद, या दोपहर के खाने के 1 घंटा बाद, या रात के खाने के 1 घंटा बाद। दिन में 1 बार लेना ही काफ़ी रहेगा। शुगर पेशेंट्स मीठा न डालें, मिश्री न डालें, और गर्भवती महिलाओं को नहीं देना है, वर्जित है। छोटे बच्चों को 4-5 साल से 18 साल के बच्चों को देना है तो काली मिर्च नहीं डालनी। पूरा रिजल्ट 4-5 दिन में आता है। अगर 4-5 दिन में भी ठीक ना हुए साइनसाइटिस और बलगम और नाक की बलगम, नाक का रेशा, तो फिर अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। धन्यवाद।